और बड़ी खबर है, कफ सिरप पर ईडी की जांच में बड़ा खुलासा हुआ है। नेताओं और माफिया की वजह से दुबई भागा शुभम, 500 करोड़ रुपए से ज्यादा के सिरप की तस्करी की जानकारी है। शुभम बोला पर रेड कॉर्नर नोटिस की तैयारी है। शुभम जायसवाल के खिलाफ पुख्ता सबूत, पॉलिटिकल लिंक्स के आरोप भी सामने आए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वीबी जी रामजी बिल को दी मंजूरी। विकसित भारत जी रामजी विधेयक बना कानून। 20 साल पुरानी योजना मनरेगा की ली जगह। उत्तर प्रदेश विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन। योगी सरकार आज पेश करेगी अनुपूरक बजट। 25 से 30 हजार करोड़ के आसपास रह सकता है अनुपूरक बजट। यूपी विधानसभा में आज भी हंगामे के आसार। आज सदन में वंदे मातरम पर होगी चर्चा के लिए 5 घंटे का रखा गया समय। विपक्ष कोडीन कफ सिरप मामले पर कर सकता है हंगामा। सीहोर में भारी हिंसा और बवाल। मुस्लिम युवकों पर करणी सेना की गाड़ी में तोड़फोड़ के आरोप। पथराव के बाद इलाके में तनाव। पुलिस ने छोड़े आंसू गैस की गोले। पश्चिम बंगाल में बाबरी मस्जिद की नींव रखने वाले विधायक हुमायूं कबीर आज लॉन्च करेंगे अपनी नई पार्टी। सभी सीटों पर विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान। खुद को बताया किंग मेकर। मुर्शिदाबाद में बाबरी पर बोले मोहन भागवत। कहा कुछ लोग बाबरी मस्जिद बनाकर झगड़ा करवाना चाहते हैं। बोले मुसलमानों के लिए ठीक नहीं है बाबरी, ये राजनीतिक साजिश है। पंजाब की भगवंत मान सरकार का बड़ा फैसला। अमृतसर, तलवंडी साबो और श्री आनंदपुर साहिब को दिया पवित्र शहर का दर्जा। तीनों शहरों में नॉनवेज, शराब और नशीले पदार्थों की बिक्री पर बैन। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी का बड़ा ऐलान। प्रदेश के स्कूल्स में अनिवार्य हुआ श्रीमद् भागवत गीता के श्लोकों का पाठ। उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड और घने कोहरे की वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा समेत कई राज्यों में शीतलहर। क्रिसमस और न्यू ईयर से पहले जम्मू कश्मीर में सीजन की पहली बर्फ पड़ चुकी है। गुलमर्ग और सोनमर्ग में सैलानी उठा रहे मौसम का मजा।